भाई लोग सब लगे फ्रिज ठीक करने में। इसमें खाना बना कुछ ना है, कुछ ना है देखो। इसको कबाड़ में दे के नया वाला लेके आओ, वही सही रहेगा। खाली मिले इसमें पैसा, जिसके पास नए का बजट नहीं है वो क्या करेगा? बजट नहीं है भाई, कहीं से भी कराओ तो दिलवा रहा हूँ, उससे ले लो। बजट नहीं है तो भाई साहब से ले सकते हो। अभी भाई साहब बुलेट लेने वाले हैं। पागल तक भेजेंगे। ये विशाल देखेगा। स्कूटी चलाना नहीं आता, बुलेट ले रहा पागल है। हेलो एवरीवन, कपिल की ब्लॉग में स्वागत है। ये दो हेल्पर है, ये देखो काम कर रहा है। एक हेल्पर तो यार लाल टी शर्ट पहना हुआ है, एक देखो सिर पे चश्मा लगा के रखा है। तो गाइस आज का ब्लॉग शूट कर रहे हैं। हाँ, सब ऐसा ही चल रहा है। महादेव भोले शंकर की जय। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो फिर से नए ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। तो फिलहाल मैं हूँ अभी विक्की के घर, और अभी इधर है फ्रिज जो हो चुका खराब। तो इसका कंप्रेसर चेक किया था तो इसका पंप डाउन है, तो फिलहाल तो नहीं चल रहा है। कंप्रेसर, फ्रीजर, जाल सब खराब है इसका स्टैंड। ये भी खराब है। हाँ, फ्रीजर में चाकू मार रहा, दिखा रहा। अच्छा, ये तो उसका तो मतलब टोटली पूरा सामान ही ऐसा लग रहा है पूरा खराब कर दिया गया। तो गाइस इसमें देख सकते हो, इसमें लीकेज है, तो इसमें किसी ने चाकू मारा है बर्फ हटाने के चक्कर में, और इसका पूरा कंडीशन इस तरीके से है। तो इतने इसमें तो पुराना, इसका तो फिर कोई काम ही का ही नहीं है, खाली सिर्फ बॉडी है, बाकी सब कुछ तो चेंज करना पड़ेगा। आंखों में डस्ट घुस गई है जो निकाल रहा हूँ मैं खड़े होके। बाकी मिथुन तो अभी रेडी हो रहा है जाने के लिए। कहाँ जा रहा है मिथुन? मैं जा रहा हूँ अभी रुद्रपुर जा रहा हूँ, जिला ऑफिस। अच्छा, मीटिंग है आज वहाँ। इससे थोड़ा काम भी है, फिर ये नहीं ना मम्मी बुला रही थी तेरे को, चले जाना। ओके, थोड़ा काम है, जाके मिल लेना, ठीक है। हम लोग जाएंगे अभी फिलहाल अपने दुकान पे, शॉप पे। मौसम देख सकते हो गाइस, चेक करो ऊपर कितना खतरनाक मौसम हो रहा है। बादल ही बादल हो रहा है चारों तरफ, और बिल्कुल भी धूप नहीं दिखाई दे रही है। सुबह से तो बिल्कुल ऐसी मौसम है, धूप निकल रही है, जा रही है बस ये सी। तो गाइस दोस्तों देख सकते हो पहाड़ कितना मस्त दिख रहा है सामने, रास्ते में सामने आप देख सकते हो, हल्का हल्का दिखाई दे रहा पहाड़, ये लग रहा है गाइस। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ घर में खाना खाने के लिए। अभी फिलहाल तो कुछ मैंने देखा था अपने घर में, पुराना स्टॉप, कैरोसिन वाला जो स्टॉप आता था ना पहले, जो जलता था, तो वो मैंने देखा अपने घर में। तो दो है, मैं ट्राई करता हूँ उसको निकाल के ना, कैसा सिचुएशन है, तो उसको कोशिश करता हूँ जलाने की। तो अभी मैं निकालता हूँ उसको, वहाँ रखा है उस जगह पे, वो देख सकते हो आप। तो ये वहाँ से निकालूंगा। ये हमारा स्टोर है जहाँ हम लोग यहाँ पर गाय को बांधते हैं अपने, तो ये हमारा स्टोर है। तो अभी निकालता हूँ उसको गाइस। ये निकाला है हमने स्टॉप अंदर से ही फिलहाल, और ये काफ़ी जंग लगता है, तो इसको भी धोया था मैंने, तो फिर उसको धूप में सुखाया है। इसमें धूल लगा हुआ था ना, इसके बाद अभी उस पर इसको घिस के बढ़िया करके इसको भी रिपेयर कर देता हूँ। तो थोड़ा बहुत खाना इसी में बन जाया करेगा। और काफ़ी पुराना है गाइस, ये अंदर ही रखा था, दो रखे थे, तो एक तो ज़्यादा ये मतलब ख़राब हो चुका है, तो ये वाला सही है थोड़ा, तो इसको ही सही करते हैं फिर। तो गाइस अभी जो कल को टेबल बनाया था ना, तो उसका शीट तो यहाँ रखा पड़ा है, इसके ऊपर रख दिया है, और फ्रेम के साथ में। तो अभी इसमें स्क्रू लगाना है, तो स्क्रू नहीं लगाया, तो स्क्रू लगा के इसको रेडी करता हूँ अभी फिलहाल में। तो गाइस इसमें मैंने स्क्रू लगा दिया, बढ़िया करके मजबूत हो गया, अभी अच्छा खासा दिख रहा है। अभी इसके ऊपर वार्निश मारूंगा तो और अच्छा हो जाएगा।